सेब खाएं, सेहत बनाएं। क्या आप जानते हैं एक सेब रोज खाने से आपकी सेहत बेहतर हो सकती है? सेब को पास से दिखाते हुए वीडियो की शुरुआत कीजिए। इसमें मौजूद फाइबर आपके पाचन तंत्र को दुरुस्त रखता है और आपको लंबे समय तक भरे रहने में मदद करता है। सेब में मौजूद विटामिन सी आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है, जिससे बीमारियों से बचने में मदद मिलती है। इसे स्लोमो में काटते हुए सेब की ताजगी और रंग दिखाइए ताकि आपके दर्शक प्रेरित हो सकें। आज से ही अपनी दिनचर्या में एक सेब को जगह दें और फर्क खुद महसूस करें। सेहत के इस आसान उपाय को अपनाइए और खुद को फिट रखें।